الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا بالقاسم محمد والصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الميامين ولعنة الضائم على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ناظرین کرام دعائے افتتاح کے ذیل میں ہم نے منتظرین کے کچھ وظائف آپ کے سامنے بیان کیے سابقہ گفتگو میں ہم نے بیان کیا کہ ایک منتظر کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے ایمان کو کامل کرے اپنے ایمان کو تکامل کے درجے تک لے کر جائے دیکھیں امام جعفر صادق علیہ السلام اس حوالے سے فرماتے ہیں کہ ظہور سے قبل اپنے ایمان کو کامل کرو کیونکہ ظہور کے وقت تمہارے ایمان کا سخت امتحان لیا جائے گا دیکھیں آج یا اس زمانے میں ہم دیکھیں تو ایمان کو متزلزل کرنے والی بہت ساری چیزیں ہیں ہمیں اپنے اصلی اہداف سے منحرف کرنے والی بہت ساری چیزیں ہیں خود اگر ایمان کو ہم دیکھیں تو ایمان کو دو حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے ایک ایمان مستقر اور ایک ایمان مستودع ایمان مستقر کس ایمان کو کہتے ہیں ایمان مستقر اس ایمان کو کہتے ہیں کہ جو ثابت قدم ہو کہ جو تزلزل کا شکار نہ ہو کہ جو کسی بھی چھوٹے سے مسئلے کی وجہ سے اپنی جگہ سے نہ ہٹے اس حوالے سے احادیث میں بھی بیان کیا گیا ہے کہ ما کان من الایمان مستقر فمستقر الى یوم القیامہ کہ اگر ایمان مستقر ہو ثابت قدم ہو تو وہ قیام قیامت تک باقی رہے گا اس میں تزلزل نہیں آئے گا وہ جو ہے وہ لڑکھڑا نہیں جائے گا ایمان اسی طرح سے اس کے مقابل جو ایمان ہے ایمان مستقر کے مقابل میں ایمان مستودع ہے ایمان مستودع کس ایمان کو کہتے ہیں اس ایمان کو کہ جو ایک لمحے کے لیے ہے اور دوسرے لمحے میں زائل ہو جائے ایک وقت کے لیے ہے اور دوسرے وقت میں وہ ایمان نہ ہو تو اہل بیت علیہ السلام سے ہمارے تمسک کا تقاضا یہ ہے کہ ہم اپنے ایمان کو ایمان مستقر قرار دیں اسی لیے ہم سے کہا گیا کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین کہ ایمان والوں تقوی الہی اختیار کرو اور صادقین کے ساتھ ہو جاؤ کیوں اگر ہم نے صادقین کے میت اختیار کی صادقین کے ساتھ اپنے آپ کو متمسک رکھا تو ہم اپنے ایمان کو ایمان مستقر بنا سکتے ہیں اپنے ایمان کو ایمان مستودع ہونے سے بچا سکتے ہیں تو عزیزان محترم منتظرین کی ایک اہم ترین نشانیوں میں سے یہ ہے کہ ان کا ایمان ایمان مستقر ہے وہ اپنے ایمان کا امتحان بہت ہی اچھے انداز میں دے سکتے ہیں مشکلات میں سختیوں میں تمام مسائل کے اندر وہ اپنے ایمان کا امتحان بہترین انداز میں دیتے ہیں دیکھیں جب ہم کلمہ توحید کی گواہی دیتے ہیں جب ہم کہتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ اور اسی طرح جب ہم کلمہ رسالت کی گواہی دیتے ہیں جب ہم ولایت کی گواہی دیتے ہیں درحقیقت ہم اپنے ایمان کو بروز کرتے ہیں اپنے ایمان کو ظاہر کرتے ہیں اور اپنے ایمان پر ہونے کو ہم بیان کرتے ہیں ہم یہ خدا بند متعال کے سامنے اقرار کرتے ہیں کہ پروردگار ہم تجھ پر ایمان رکھتے ہیں ہم تیرے راستے کو آگے لے کر چلیں گے پروردگارا اب ہماری ذمہ اب پروردگار نے آپ جب آپ نے یہ ایمان اپنے ایمان کا اقرار کیا آپ نے تو آپ کے اوپر کچھ فرائض بھی عائد ہوتے ہیں دیکھیں منتظرین کے فرائض میں سے ایک فرائض یہ ہے کہ وہ الہی حکومت کے لیے یعنی امام زمانہ کے الہی حکومت کے لیے زمین سازی کریں دیکھیں انتظار کے معنی میں سے صرف معنی یہ نہیں کہ ہم صرف ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ جائیں اور مولا کا انتظار کرتے رہیں کہ مولا آئیں گے اور ہمارے تمام مسائل حل کر لیں گے نہیں ایسا نہیں ہے انتظار کا معنی صرف یہ نہیں کہ ہم صرف انتظار کریں کہ مولا آئیں گے اور ہماری تمام مشکلات مولا کے آنے کے بعد ختم ہو جائیں گی ہاں مولا کے آنے کے بعد تمام مشکلات ختم ہوں گی لیکن کن کے ہاتھوں منتظرین کے ہاتھوں با ایمان لوگوں کے ہاتھوں ان لوگوں کے ہاتھوں کہ جنہوں نے اپنے ایمان کو ایمان مستقر بنایا کہ جنہوں نے واقعا اپنے ایمان کا امتحان بہترین انداز میں دیا تو عزیزان محترم جب ہم کلمہ
तौहीद की गवाही देते हैं, तो ये कलमे तौहीद की गवाही हम पर कुछ फराइज आयद करती है, ये कलमे रिसालत की गवाही हम पर कुछ फराइज आयद करती है। इसी तरह से कलमे विलायत जो हम इकरार करते हैं, विलायत अली इब्ने अबी तालिब का, ये हम पर कुछ फराइज आयद करती है। और वो फराइज क्या है कि हम अपने इमाम के रास्ते को आगे बढ़ाएं, इमाम के लिए जमीना साजी करें, उस इलाही हुकूमत के लिए जमीना साजी करें। अच्छा, मुमकिन है कोई ये कहे कि हम उस इलाही हुकूमत को तश्कील नहीं दे सकते हैं, हम मुमकिन है उसके लिए जमीन साजी नहीं कर सकते हैं। आप जिस तरह आपके आपके लिए मुहैया हो, जिस कदर आपके लिए मुहैया हो, आप ये काम करें। आप जिस कदर वो काम आपके तवान में है, यानी जिस हद तक आप कर सकते हैं, आपके ऊपर लाजिम है कि वो आप काम करें। अब मुमकिन है कि मैं एक मुल्क में ये हुकूमत नाफिज ना कर सकूं, इमाम के लिए एक मुल्क में जो है ना हुकूमत ना बनूं, लेकिन मैं इतना कर सकता हूं कि मैं अपने मुआशरे में या अपने घर में अपने इमाम के फरामीन को हाकिम बनाऊं। अगर घर में भी ना कर सकूं, मुमकिन है घर में भी ये लोग बाज लोग कहें कि मैं घर में इमाम के अहकामात को या इस्लाम के अहकामात को मैं हाकिम नहीं कर सकता हूं, लेकिन मैं अपने कल्ब में जरूर कर सकता हूं, अपने बदन में इमाम के अहकामात को मैं हाकिम जरूर कर सकता हूं। देखिए अजीजान मोहतरम, अगर हमने अपने बदन से, अपने नफ्स से अगर इमाम के अहकामात को जारी करना शुरू कर दिया, अपने इस वजूद में हमने अगर इमाम की हाकिमियत को, इस्लाम की हाकिमियत को हमने नाफिज करना शुरू किया, तो ये एक मुकदमा बनेगा कि हम अपने मुआशरे में, अपने घर में और इसी तरह से दुनिया में हम इलाही हुकूमत के लिए हम जमीन साजी करें। तो इज़्ज़त मोहतरम, ईमान एक शर्त लाजिम है मुंतजरीन के लिए। इसी तरह से इताअत, एक मुंतजिर को अपने मौला का मुती होना चाहिए। अगर वो इताअत ना करे, यानी वो इमाम को तो मानता है, वो कलमे तौहीद की गवाही देता है, कलमे रिसालत की गवाही देता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान रखता है, अली की विलायत का इकरार करता है, इमाम ज़माना पर ईमान रखता है, लेकिन इमाम की इताअत नहीं करता, वो अपनी जिंदगी में इमाम की तबीयत नहीं करता, बल्कि अपने हवा और हवस की तबीयत करता। देखें, हमने अगर हम तारीख का मुताला करें कि बहुत सारे लोग ये दावा करते थे रसूलुल्लाह के साथ भी रहे, लेकिन इताअत में उन्होंने अपना हक अदा नहीं किया, इताअत में वो दीन से मुनहरिफ रहे, अपने हवा और हवस की इताअत की, यहां तक कि इमाम के मद्दे मुकाबिल आए, इमाम के मुकाबिला कर खड़े हो गए। तो इज़्ज़त मोहतरम, आज जरूरत इस बात की है कि हम अपने मौला की इताअत करें, इत्तबा करें, ऐसा ना हो कि हम भी उस अमीर मोमिन अलैहिस्सलाम के उस कलाम का मिसदाक बने कि जिन लोगों के बारे में इमाम ने फरमाया कि इन दीन इन हाजा दीन असीरन फी ऐदिल अशरार युअमल फीह बिल हवा व तطلب बिह दुनिया, ये दीन शरीर लोगों के हाथों में असीर हो चुका है, ये दीन शरीर लोगों के हाथों में असीर हो चुका है, ये लोग दीन पर अमल करते हैं लेकिन हवा और हवस की बुनियाद पर, खुदा के अहकाम की बुनियाद पर अमल नहीं करते, रसूलुल्लाह के अहकाम के ऊपर दीन पर अमल नहीं करते, बल्कि अपने हवा और हवस को बुनियाद पर रखकर दीन पर अमल करते हैं। तो जानो मोहतरम, इमाम के मुंतजिर के लिए जरूरी है कि वो मुती और महज हो, अपने मौला के फरमान के का मुती हो। अगर वो इताअत में इस तरह जिस तरह से मौला चाहता है वो अंजाम दे, तो यकीनन वो ये कह सकता है कि मैं इमाम का मुंतजर हूँ। इताअत के कुछ आदाब हैं, इताअत के कुछ शराइत हैं, अगर इंसान इन इताअत के उसूलों की पाबंदी करें, देखें उलमा बयान करते हैं हर इताअत को इताअत नहीं कहते हैं, बल्कि इताअत में कुछ चीज़ों का होना लाजमी है। पहली चीज़ इताअत में जिस चीज़ का होना लाजमी है वो ये है कि मैं जिस चीज़ जिस काम को अंजाम दे रहा हूँ, जिस चीज़ में इताअत कर रहा हूँ अपने मौला की, उसके फरमान के मुताबिक अंजाम दूँ। ऐसा ना हो कि मौला मुझसे कुछ तकाजा कर रहे हो और मैं कुछ अंजाम दे रहा हूँ, मौला मुझसे ये तकाजा ये कर रहे हैं कि आज मैं अपने अपनी जिंदगी में लाभ को छोड़ दूँ, लेकिन मैं लाभ लाभ को नहीं छोड़ूँ और मैं ये कहूँ कि मैं मौला का मानने वाला हूँ, मैं मौला का मुती हूँ, मैं मौला का शिया हूँ। मौला मुझसे ये तकाजा करें कि मैं मादियत से अपनी वाबस्तगी को दूर रखूँ, ये मैं मौला मुझसे ये कहें कि अपने आप को हराम से बचाए, तो मैं अपने आप को हराम से ना बचाऊँ बल्कि हराम की तरफ रागिब रहूँ, हराम फेल अंजाम दूँ, तो इसको इताअत नहीं कहेंगे। मुती वो है कि जो मौला आपसे कहे, आपका हकीकी इमाम आपसे जो आपसे तकाजा कर रहा हो उसके मुताबिक आप अंजाम दें। इसी तरह से इताअत में जो दूसरी चीज ये है कि आप जिस काम को अंजाम दे रहे हैं उसमें रिजायत भी आपकी शामिल हो। देखें, जिस मौला ने अगर आपको किसी काम के लिए कहा है, किसी अमर की तरफ आपको रागिब किया है, मौला ने आपसे तकाजा किया है कि आप इस काम को अंजाम दें, तो आपने
अपनी रिजायत भी उसमें शामिल करनी है, यानी आप उस अमर में राजी हो, आप खुदा के खुशनुदी और इमाम के खुशनुदी के लिए वो काम करें, ना कि आप इसको एक बोझ समझकर काम करें। इताअत के एक उसूल में से ये है कि आप रिजा, आपकी रिजायत भी इसमें शामिल हो, आप राजी हो उस अमल पर, आप खुश हो और हकीकतन खुदा की खुशनुदी और इमाम की खुशनुदी के लिए आप इस काम को अंजाम दें। इसी तरह से अगर इताअत के बाद हम इस दुआ को देखें तो इस दुआ में बहुत सारे ऐसे मजामीन हैं कि जिसको हम यहाँ बयान नहीं कर सकते। वाकई इस दुआ में इस कदर आला मजामीन है कि अगर एक इमाम का हमें हकीकी मुंतजिर बनना है तो इस दुआ में वो आदाब बयान किए गए हैं कि एक मुंतजिर को किस तरह होना चाहिए, आदाब जुहूर, आदाब मुंतजिर क्या है, यानी इमाम की जुहूर की तैयारी हमें कैसे करनी चाहिए। एक अदब इसमें से ये है कि अपने परवरदिगार से ये दुआ तलब कर रहे हैं कि अल्लाहुम्मा इहदिना मख्तलिफ फीहि मिनल हक। देखिए ये एक बहुत ज्यादा बड़ा मसला है हमारे मुआशरे के अंदर। उमूमन बहुत सारे हम अफराद जो है उमूमन बहुत हक के मसाइल के अंदर इख्तलाफ का शिकार हो जाते हैं। मुमकिन है सबके लिए इमाम महदी अजल्लाहु ताला फर्जुश शरीफ सबके लिए काबिल कबूल हो, लेकिन बाज़ जुज़ी मसाइल के अंदर हम इख्तलाफ का शिकार होते हैं, गरचे के वो हक होते हैं। इस दुआ में हम अपने परवरदिगार से ये दुआ कर रहे हैं कि परवरदिगारा हमें उन चीज़ों में कि जो हक है लेकिन उसमें हम इख्तलाफ का शिकार हैं उसमें हमारी हिदायत फरमा, हम इत्तेहाद के साथ जो है इस जुहूर के लिए जमीन साजी करें, यानी मुआशरे को लेकर चले, बल्कि इंफिरादी मुंतजिर बनने के बजाय हम इज्तिमा को लेकर, एक मुआशरे को लेकर इमाम महदी के लिए जो है ना इस मुआशरे को तैयार करें ताकि जुहूर के लिए हम बेहतर से बेहतर जो है ना वो जमीन साजी कर सकें। इसी दुआ के साथ मैं अपनी गुफ्तगू ख़त्म करता हूँ कि परवरदिगारा हमें तौफीक दे कि हम इमाम के हकीकी मुंतजरीन में शामिल हो सकें। وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين